वैज्ञानिकों ने सुना कि भारत में एक ऐसा मंदिर है जहां स्थापित मूर्ति, मंदिर के ऊपर लगा हुआ झंडा, मंदिर में बनने वाला प्रसाद, यहाँ तक कि इस मंदिर में बहने वाले हवाई भी इतनी रहस्यमय है जिसका पता हर सदी में वैज्ञानिकों ने अपने अपने तरीक़ों से लगाने की कोशिश की, परंतु वे सभी नाकामयाब रहे। यहाँ तक कि इस मंदिर को कई आक्रमणकारियों ने लूटा और नष्ट किया, परंतु ये मंदिर फिर से खड़ा हो गया। इस मंदिर के हर कोने में ऐसे कई चमत्कार होते हैं जिसे सुनकर वैज्ञानिकों के मन में भी एक बार फिर से इस मंदिर से पंगा लेने का ख्याल आया और वे पहुंच गए इस मंदिर के पास। परंतु जैसे ही उन्होंने इस मंदिर के अंदर घटने वाली चमत्कारी घटनाओं को अपनी आंखों से देखा, सबके होश उड़ गए और वे सोचने लगे कि आखिर क्यों हमने इस मंदिर से पंगा लिया। उनके सामने ऐसे ऐसे चमत्कार हुए जिसे देखकर वे अपने विज्ञान की पढ़ाई तक भूल गए और ये सोचने लगे कि आखिर ये हो क्या रहा है। बाद में कुछ तो इस मंदिर के भक्त बन गए और कुछ इस मंदिर से भाग निकले। आखिर कहाँ है ये मंदिर और ऐसा क्या है इस मंदिर का रहस्य जिससे पूरी दुनिया के वैज्ञानिक भी मिलकर सुलझा नहीं पाए। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अद्भुत टीवी ने यूट्यूब चैनल में। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने के पहले एक बार सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए इस वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। उड़ीसा राज्य की पुरी में भारत के पूर्वी तट पर स्थित भगवान जगन्नाथ को समर्पित एक महत्वपूर्ण हिंदू मंदिर है जिसे पुरी का जगन्नाथ मंदिर कहा जाता है। इसके अलावा ये एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल और तीर्थ स्थल है जहां लाखों की संख्या में पर्यटक मंदिर को देखने के लिए आते हैं। जगन्नाथ शब्द का अर्थ होता है संसार या जगत के स्वामी। इसी कारण इस नगर को जगन्नाथपुरी या पुरी कहा जाता है। ये मंदिर वैष्णव संप्रदाय का मंदिर है जो भगवान विष्णु के अवतार श्री कृष्ण को समर्पित है। इस मंदिर को हिंदुओं के 4 धामों में से एक माना जाता है। लोक कथाओं के अनुसार राजा इंद्रद्युम्न ने इस मंदिर की स्थापना की। माना जाता है कि भगवान खुद उनके सपने में आए थे और उन्हें मंदिर निर्माण करने को कहा था। वैसे तो इस मंदिर का निर्माण से लेकर मंदिर में स्थापित मूर्ति की इतनी रहस्यमय कहानियां हैं जिसे अगर मैं बोलता रहूं तो शायद सारी ज़िंदगी बोलता ही रहूँगा। इसीलिए आज हम आपको इस मंदिर से जुड़ी ऐसे कुछ रहस्यमय और चमत्कारी घटनाओं को बताएंगे जिसे सुनकर आप तो क्या, वैज्ञानिक भी दांतों तले उंगली दबा लेते हैं। जब आप इस मंदिर के ऊपर लगे झंडे को देखेंगे तो आपको ये सामान्य लगेगा, लेकिन जब आप इसे ठीक से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये झंडा समुद्र की तरफ से आती हुई हवाओं के विपरीत दिशाओं में लहराता है। चौंक गए ना, परंतु ये सच है। मंदिर के ऊपर लगा झंडा ही विज्ञान को चुनौती देने के लिए काफ़ी है और जिसका रहस्य आज तक वैज्ञानिक नहीं सुलझा पाए। ये झंडा जिस चक्र पर लगा है वो अष्ट धातु से बना है। इसे नील चक्र के नाम से जाना जाता है, लेकिन इसकी विशेषता ये है कि आप पुरी के किसी भी स्थान से खड़े होकर इस चक्र को देखेंगे तो हमेशा आपको अपने सामने ही दिखाई देगा। ये वास्तव में आश्चर्य का विषय है जो इसे खास भी बनाता है। मंदिर पर लगा ये चक्र कई फीट ऊंचा है और 1 टन से ज़्यादा भारी है। इस चक्र के पीछे की इंजीनियरिंग भी एक रहस्य है। आप मंदिर के किसी भी हिस्से में खड़े हो जाएंगे, आपको ऐसा लगेगा कि मंदिर का चक्र आप ही की तरफ घुमा हुआ है। दोस्तों, आपको जानकर ये आश्चर्य होगा कि मंदिर के ऊपर न कभी कोई प्लेन उड़ता है और ना ही कोई पक्षी इस मंदिर के ऊपर से गुजर पाता है। सब आसपास मंडराते हैं लेकिन मंदिर के ऊपर कोई नहीं बैठता। भारत के किसी भी दूसरे मंदिर में ऐसा नहीं देखा गया है। भगवान में आस्था रखने वाले लोगों का मानना है कि राज्य सरकार ने नहीं बल्कि खुद भगवान जगन्नाथ ने ही इस क्षेत्र को नो फ्लाइंग जोन घोषित कर दिया है। धरती पर मौजूद किसी भी चीज़ की परछाई दिन में ज़रूर दिखाई देती है, परंतु इस मंदिर की परछाई दिन में किसी भी वक्त नहीं बनती, यानी पूरे दिन में आपको मंदिर की परछाई नहीं दिखाई देगी। कई लोग इसे मंदिर के बेहतरीन डिज़ाइन का कारण बताते हैं, जबकि कई लोगों का मानना है कि ये भगवान की शक्ति है। पुरी के जगन्नाथ मंदिर में 4 द्वार है। इन चारों द्वारों में से मुख्य द्वार का नाम है सिंह द्वार। जब श्रद्धालु सिंह द्वार से मंदिर में प्रवेश करते हैं तब तक उन्हें समुद्र की आवाज़ें सुनाई देती है, मगर द्वार से मंदिर के अंदर प्रवेश करते ही समुद्र की आवाज़ें गुम हो जाती है और जब तक कोई मंदिर के अंदर रहता है तब तक मंदिर के अंदर समुद्र की आवाज़ें नहीं आती। इस कारण को अगर हम पौराणिक दृष्टिकोण से देखें
तो बजरंगबली ने इस मंदिर को भगवान जगन्नाथ के कहने पर साउंड प्रूफ कर दिया था। इसके पीछे एक कहानी है जिसे हम आपको एक दूसरे वीडियो के माध्यम से बताएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। दुनिया के किसी भी कोने में अगर आप समुद्र के पास मौजूद होंगे तो पाएंगे कि दिन के वक्त समुद्र से मैदान की ओर हवा चलती है, जबकि शाम के वक्त मैदान से समुद्र की ओर हवा चलती है। लेकिन पुरी में समुद्र के पास की हवाओं की चाल भी बदल जाती है। यहाँ पर इसका पूरा विपरीत होता है। दोस्तों, आपको जानकर यह आश्चर्य होगा कि जगन्नाथपुरी के मंदिर के ऊपर लगे झंडे को प्रतिदिन एक पुजारी द्वारा बदला जाता है। अब आप ये सोच रहे होंगे इसमें ऐसी क्या खास बात है। तो खास बात यह है कि पुजारी जब इस मंदिर के ऊपर चढ़ता है तो वो सीधे नहीं बल्कि उल्टा होकर चढ़ता है। वो उल्टा होकर मंदिर के ऊपर चढ़ता है और बिना किसी रस्सी और सहारे के इस मंदिर के ऊपर लगे झंडे को चेंज भी करता है। माना जाता है कि ये रिवाज बीते 1800 सालों से चल रहा है। अगर एक भी दिन ऐसा नहीं किया गया तो मंदिर को 18 सालों के लिए बंद कर दिया जाएगा। जगन्नाथ मंदिर का एक बड़ा आकर्षण यहाँ की रसोई है। ये रसोई भारत की सबसे बड़ी रसोई के रूप में मानी जाती है। ये रसोई मंदिर के दक्षिण पूर्वी दिशा में स्थित है। इस रसोई में भगवान जगन्नाथ के लिए भोग तैयार किया जाता है। इस विशाल रसोई में भगवान को चढ़ाने वाले महाप्रसाद को तैयार करने के लिए लगभग 500 रसोइये और 300 सहकर्मी काम करते हैं। ऐसी मान्यता है कि इस रसोई में जो भी भोग बनाया जाता है उसका निर्माण माता लक्ष्मी के देख रेख में होता है और उसे स्वयं माँ अन्नपूर्णा बनाती है। यहाँ बनाए जाने वाला हर पकवान हिंदू धर्म पुस्तकों के दिशा निर्देशों के अनुसार बनाया जाता है। भोग पूर्णतः शाकाहारी होता है। भोग में किसी भी रूप में प्याज व लहसुन का प्रयोग नहीं किया जाता। भोग निर्माण के लिए मिट्टी के बर्तनों का उपयोग किया जाता है। रसोई के पास 2 कुएं हैं जिन्हें गंगा व यमुना कहा जाता है। केवल इनसे निकले पानी से ही भोग का निर्माण किया जाता है। रसोई में पकाने के लिए भोजन की मात्रा पूरे वर्ष के लिए रहती है। प्रसाद की एक भी मात्रा कभी व्यर्थ नहीं जाती। चाहे कुछ हजार लोग हो या 20 लाख लोग, प्रसाद कभी भी नष्ट नहीं होता। मंदिर में भोग पकाने के लिए 7 मिट्टी के बर्तनों को एक दूसरे के ऊपर रखे जाते हैं और लकड़ी पर इसे पकाया जाता है। कहते हैं कि जब भगवान कृष्ण ने देह त्यागी तो अंतिम संस्कार के बाद उनका पूरा शरीर पंच तत्व में विलीन हो गया, लेकिन दिल सामान्य इंसान की तरह धड़कता रहा। ये आज भी जगन्नाथ मंदिर की मूर्ति में मौजूद है। भगवान के इस हृदय अंश को ब्रह्मा पदार्थ कहा जाता है। कुछ सालों बाद जब जगन्नाथ जी की मूर्ति बदली जाती है तो इस ब्रह्मा पदार्थ को पुरानी मूर्ति से निकालकर नई मूर्ति में रखा जाता है। हालांकि ऐसा करते समय बहुत सावधानी बरती जाती है। ब्रह्मा पदार्थ को नई मूर्ति में रखने के दिन पूरे शहर में ब्लैकआउट कर दिया जाता है। पूरे शहर में कहीं भी एक दिया भी नहीं जलाया जाता। इस दौरान मंदिर परिसर को सीआरपीएफ घेर लेती है। यहाँ तक कि मूर्ति बदलते समय पुजारी की आंखों पर पट्टी बांध दी जाती है। इस प्रक्रिया को आज तक किसी ने नहीं देखा। मान्यता है कि यदि इसे कोई देख ले तो उसकी तत्काल मृत्यु हो जाती है। दोस्तों, जब एक साथ इतने सारे चमत्कारों को वैज्ञानिकों ने आंखों से देखा तो उन्हें समझ में ये नहीं आया कि आखिर ये सब हो क्या रहा है। यहाँ घटने वाली घटनाएं पूरे विज्ञान जगत के सोच और समझ से भी परे थी। विज्ञान, आध्यात्म और भगवान जगन्नाथ की कृपा से बनकर तैयार हुआ ये मंदिर कई यातनाओं को झेलने के बावजूद भी पूरे शान और शौकत के साथ समुद्र के पास सीना ताने खड़ा है। दोस्तों, अपने जीवन काल में एक बार पुरी के जगन्नाथ मंदिर का दर्शन जरूर कीजिएगा। ये मेरा व्यक्तिगत अनुभव है कि यहाँ पर आपको जो महसूस होगा वो आपके साथ पूरी जिंदगी रहेगा। भगवान जगन्नाथ सबकी मनोकामनाएं ज़रूर पूरी करते हैं। अगर आप एक कदम उनकी तरफ बढ़ाएंगे तो वे आपकी तरफ 4 कदम बढ़ाएंगे। दोस्तों, यहाँ तक आने का पूरा पता और भी कई जानकारियाँ पुरी के जगन्नाथ मंदिर के बारे में इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दिया है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। मैं हूँ आपका दोस्त प्रदीप। जल्दी मिलता हूँ आप सभी के साथ एक नए वीडियो के माध्यम से। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और जय जगन्नाथ।